السلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله، صلى الله تعالى عليك وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد. میرے آقای صلوات و تسلیم کے پیارے دیوانوں، قربانی کے مسائل شرعیہ فقط سے آغاز ہوا، جس میں آپ نے گزشتہ درس میں قربانی کی تاریخ، جن جانوروں کی قربانی جائز ہے، ناجائز ہے اور قربانی جن پر واجب ہے، اس میں مالک نصاب کا تذکرہ آپ نے سماعت کیا تھا. کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ قربانی کے نصاب کے لیے وہ نصاب نہیں جو زکات کے لیے ہے، بلکہ قربانی کے نصاب سے مراد وہ نصاب ہے جو صدقہ فطر کے لیے ہے. کو میں نے سمجھانے کی بھی کوشش کی تھی کہ فرق کیا ہے زکات کے نصاب میں اور صدقہ فطر اور قربانی کے نصاب میں. تو اجنبی نماز پڑھنی ہے، وجہ یہ ہے کہ کسی کے چہرے کے سامنے نماز پڑھنا مکروہ نہیں. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، قربانی واجب ہے مسلمان مالک نصاب مقیم آزاد پر. مالک نصاب سے مراد 52 تولا چاندی یا 7.5 تولا سونے کا مالک ہو، اور چونکہ فی زمانہ سونے کا بھاؤ بہت زیادہ ہے، تو 1.5-2 تولا بھی سونا ہے اور تھوڑی سی بھی چاندی ہے یا 150 روپیہ ایسا ہے جس میں سال گزرا، تو چونکہ 2-2.5 تولا سونے میں چاندی کا نصاب بن جاتا ہے، بلکہ ایک نہیں دو نصاب بن جاتا ہے، سال گزرنے پہ زکات فرض ہوگی، عید الفطر کی صبح صادق پانے پر صدقہ فطر بھی واجب ہوگا، اور قربانی کی تاریخ آئی، ایام میں قربانی پائے گئے تو اس پر قربانی کی واجب ہو جائے گی. یہ بھی یاد رکھو مالک نصاب پر قربانی واجب ہے، ایک گھر میں جتنے لوگ نصاب کے مالک ہوں گے سب پر قربانی واجب ہوگی. ایسا نہیں کہ ابا حضور باحیات ہیں ان کے نام ہو گئی تو سب بری ہو جائیں گے. بعض لوگ اس طرح کی باتیں پھیلا رہے ہیں کہ اب ایسا ہے کہ قربانی دشوار ہو گئی. دشوار نہیں ہوئی، اللہ کے فضل سے آپ اگلا ذبح کر سکتے ہیں، حصے والی قربانی میں حصہ لے کر اپنا واجب ادا کر سکتے ہیں. جو مالک نصاب ہے اس پر قربانی واجب ہے. جیسا کہ کلپ عام کی جا رہی ہے جس میں مسئلے سے نا واقف نا انجام نے نا بلد نے یہ بیان کیا کہ ایک حصہ پورے کنبے کی جانب سے کافی ہے، تو ایسا نہیں ہے. جتنے مالک نصاب ہوں گے، بھلے جوائنٹ فیملی ہو، سب کما کر والدین کے ہاتھ میں دیتے ہیں، لیکن ان کے پاس بھی اپنا اتنا مال ہے ذاتی جو حاجت اصلیہ سے ہٹ کر ہے اور وہ نصاب کو پہنچتا ہے. کل میں نے بتایا تھا 52 تولا چاندی کی قیمت 1819
20,000 के दरमियान है। तो इतना माल अगर कुर्बानी की तारीख में किसी के पास पाया गया तो उस पर कुर्बानी वाजिब हो जाती है। मिसाल के तौर पर एक वालदेन है, उनके 5 बेटे हैं, 5ों को उन्होंने अच्छा पढ़ाया लिखाया, तरबियत की, खुशहाल है, वेल सेट है। अब हर बच्चा कमा कर वालदेन के हाथ में दे देता है, माँ के हाथ में दे देता है, दे देता है, या बाप के हाथ में देता है। 25,000 रुपया मंथली वो कमाते हैं, 15,000 बाप के हाथ में रख देते हैं, 10,000 अपने पास रखते हैं, 10 में से 5 अपने बीवी को देते हैं उसको खर्च को, और 5,000 वो अपने अकाउंट में सेव रखते हैं। तो अब चंद साल क्या चंद माह गुजरने के बाद वो 5,000 जमा होता गया तो 4 महीने में वो खुद मालिक निसाब हो जाएगा। 5 बेटे मालिक निसाब हो गए, 5ों पर कुर्बानी वाली। बाप मालिक निसाब है, बाप पर भी कुर्बानी वाली। माँ मालिक निसाब है, उनके पास जेवरात इतने के सारे 52,000 चांदी की कीमत को पहुंचे तो माँ पर भी कुर्बानी वाजिब हो जाए। 5ों का बाप ने निकाह कर दिया वालदेन ने, 5 बहुएं आई, वो इतने जेवरात लेकर आई कि हर एक खुद मालिक के निसाब है, उन 5ों बहुओं पर भी कुर्बानी वाजिब हो जाए। तो एक फैमिली एक अच्छे जॉइंट फैमिली, एक साथ रहते अगरचे चूल्हा एक है, सहन सहन एक है, लेकिन निसाब सब का बन रहा है, सब के पास इतना माल है कि निसाब को पहुंचे तो सब पर कुर्बानी वाजिब होगी। तो जो मालिक निसाब है उस पर कुर्बानी वाजिब है। साले रिश्ता अल्लाह के फर्ज से आप मालिक निसाब थे, आप पर कुर्बानी वाजिब आपने की। इंसान भी अल्लाह के करम से आप मालिक निसाब हैं, इंसान भी आप पर कुर्बानी वाजिब। आने वाले साल में निसाब पाया जाएगा कुर्बानी की तारीख में तो फिर आप पर कुर्बानी वाजिब हो। बास लोग जो ये समझते हैं और इस पर अमल भी करते हैं, कई लोगों ने बताया हम तो ये समझ रहे थे कि बस एक बकरा ले आओ, एक साल अप्पा के नाम हुआ, दूसरे साल बेटे के नाम हुआ, तीसरे साल नवासे के नाम करो। अगर आप पर कुर्बानी वाजिब है तो आप तो अपने नाम अपनी तरफ से कुर्बानी करनी ही होगी। बेटा अगर फकीर है मालिक निसाब नहीं तो उस पर वाजिब नहीं, बेटी आपकी फकीर है मालिक निसाब नहीं है तो उस पर कुर्बानी वाजिब नहीं, आप पर वाजिब। आप अपना वाजिब छोड़कर जिन पर कुर्बानी है नहीं नफल है उनको तरजीह दोगे तो वो तो नफल हो जाएगी, लेकिन आप पर जो वाजिब है मालिक निसाब पर कुर्बानी वो आप पर बाकी रहेगी। अब क्या करें, जैसे 2-4 साल ऐसे ही हुआ तो अब क्या हुक्म है? तो अब हुक्म ये है कि ऐसे लोगों पर जो नादानी से या मसले की ना वाकफियत करे, अपनी कुर्बानी नहीं कर सके, तो ऐसे लोगों पर एक बकरी की कीमत सदका करना वाजिब, क्योंकि कुर्बानी ऐसा अमल है कि कुर्बानी की तारीख अगर गुजर गई और किसी ने जानवर सिबा नहीं किया तो अगर खरीद रखा है तो उसको जिंदा सदका करेगा, बारहवीं का सूरज डूब गया तो अब नहीं कर सकता, या नहीं खरीदा है तो उस पर एक हिस्सा कीमत यानी एक बकरी या एक बकरे की कीमत सदका करना है वाजिब होगा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम तस्लीम के प्यारे दीवान
ये मसला अच्छे से आप समझ लें। जितने लोग मालिक निसाब होंगे एक फैमिली में, एक खानदान में, एक घर में, अगर से वो एक छत के नीचे रहते हो, लेकिन कई लोग मालिक निसाब हैं, तो जितने लोग निसाब के मालिक हैं उन सब पर कुर्बानी वाजिब होगी। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के घर दीवार गुज़िश्ता दर्स में मैंने बताया था कुर्बानी का वक्त दसवीं ज़िलहिज्जा की शहर में दसवीं ज़िलहिज्जा को नमाज ईद के बाद से लेकर बारहवीं के गुरु आफ्ताब तक है, और देहात में चूंकि नमाज ईद वाजिब नहीं तो देहात में कुर्बानी का वक्त दसवीं ज़िलहिज्जा की सुबह सादिक के बाद से बारहवीं के गुरु आफ्ताब तक है। अब किसी के पास दसवीं को वो मालिक निसाब नहीं था कुर्बानी उस पे नहीं, ग्यारहवीं को मालिक निसाब नहीं था कुर्बानी वाजिब नहीं, लेकिन बारहवीं को उसके पास इतना माल आ गया जैसे कुछ हिस्से वगैरह तकसीम हो गए, उसके पास इतना माल हो गया वो मालिक निसाब हो गया बारहवीं को, तो कुर्बानी उस पर वाजिब हो गई। सूरज डूबने से पहले पहले अगर निसाब पाया गया तो उस पर कुर्बानी वाजिब हो जाए। अब उसने कोशिश की, जानवर का इंतजाम नहीं हो सका, बाकी का सूरज डूब गया, तो अब उस पर एक हिस्से की कीमत यानी एक बकरी या एक बकरे की कीमत सदका करना ये वाजिब होगा। तो कुर्बानी का वक्त दसवीं ज़िलहिज्जा को सुबह सादिक के बाद से गुरु आफ्ताब तक है, शहर में नमाज ईद के बाद से, कल इसकी वजाहत की थी नमाज ईद के बाद जो फरमाया उससे मुराद ये कि शहर में किसी एक मस्जिद में सुन्नी इमाम की इत्तेदाई सुन्नत के मुताबिक ईद उल अज़हा की नमाज हो गई, तो अब अगरचे किसी ने नहीं पढ़ी उजलत में, नादानी में, जल्दबाजी में, मसले से ना माफियत की बुनियाद पर उसने जानवर ज़िबा कर दिया तो बहरहाल बुरा किया, लेकिन उसकी कुर्बानी ये हो जाएगी। और ये भी याद रखो जिस तरह से दिन में कुर्बानी जायज है इसी तरह रात में भी कुर्बानी जायज है, रात में भी कुर्बानी की जा सकती है। बात होता है कराम रात की कुर्बानी को मकरू का मकरू से मुराद तराते तंसी ही है, मकरू तंसी ही फरमाया। उसकी वजह यह है कि पहले अंधेरा होता था, जाकर उछले कूदे किसी को लग जाए, सोरी चाकू किसी को लग जाए, एक खदशा होता था खतरे का, इसलिए मकरू का जैसे रात में नाखून तराशना से मना किया गया। पहले ये नेल कटर का इंतजाम नहीं था, चाकू वगैरह से लोग काटने पे लग सकता था तारीकी की बुनियाद पर, अंधेरे की बुनियाद पर, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब रात के अंधेरे में लोग कितने उजाले का इंतजाम कर लेते हैं कि दूर दूर तक अंधेरा नजर नहीं आता, तो अब ऐसी सूरत में वो जो कराहत की वजह थी, जो कराहत का सबब था, वो पाया नहीं जाता, लेकिन बचता है तो बेहतर है। लेकिन अगर रात में भी कुर्बानी की यानी दसवीं ज़िलहिज्जा का दिन गुजार के ग्यारहवीं की शब में की तो कोई हर्ज नहीं, ग्यारहवीं का दिन गुजार के बारहवीं की जो शब आएगी उसमें किया तो कोई हर्ज नहीं है। कुर्बानी का दिन जो है वो तीन दिन है और दो रातें हैं, जिस तरह से दिन में कुर्बानी कर सकते हैं इसी तरह से रात में भी कुर्बानी की जा सकती है। फजील मसाइल कुर्बानी की जो तीन किस्में हैं और उसके अलायदा अलायदा जो मसाइल हैं, कुर्बानी की जानवर की उम्र क्या होनी चाहिए और रफ्ता रफ्ता उसके दीगर मसाइल आप आइंदा दुरूस में समाज फरमाते रहेंगे। मौला करीम हम सब को हुस्न नियत के साथ जो मालिक निसाब हैं उन्हें अपने वाजिब की अदायगी की तौफीक अता फरमाएं।